तो आज मैं लेके हूँ अनलिमिटेड गोलगप्पा चैलेंज। मैं पर गोलगप्पा खाने का दूंगा पूरा 500 रुपए। देखते हैं कौन कितने गोलगप्पे खा सकता है। क्या कर रही है? कुछ भी नहीं। अच्छा मैम, कभी गोलगप्पे खाए हैं आपने? जी शौक से खाती हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, अगर आप आज गोलगप्पे खाने का आपको पैसे मिलेगा तो आपको कैसे लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा। बहुत ही अच्छा लगेगा। अच्छा लगेगा ना? जी। तो आज की सीन कुछ ऐसी होने वाले हैं। तो मैं लेके हूँ आपके लिए अनलिमिटेड गोलगप्पा चैलेंज। आपका जितना दिल करे गोलगप्पे खाएंगी और पर गोलगप्पा खाने का मैं आपको दूंगा पूरे 500 रुपया। अगर आपने 500 गोलगप्पे खा लिए तो फिर कैलकुलेशन कर ले, कहाँ 5 लाख तक गेम जाती है। पर हाल आपकी हिम्मत पे देखेंगे कितनी खा चैलेंज एक्सेप्ट करेंगी। जी बिल्कुल, अगर ठीक है। पैसे खाने को मिले तो जबरदस्त। तो गबरू इन्होंने कर लिया अपना चैलेंज एक्सेप्ट। तो हम अपने अनलिमिटेड गोलगप्पे इनके पास लेके आते हैं और देखते हैं आज कितने गोलगप्पे खा पाते हैं। अच्छा, एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, आपके पास रहेगा पूरा 1 मिनट। ऐसे तो नहीं होता है। 1 मिनट के अंदर आप अनलिमिटेड गोलगप्पा खा सकती हैं। जितने गोलगप्पा खाएंगी पर गोलगप्पा 500 में आपको दूंगा। डन है? ओके डन। चलो आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। फास्ट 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 मोशन करें। एक गोलगप्पा, चलो एक भी खासा होगी जी। फटाफट यार, मैं होता 3-4 खा जाता तब तक। 2 गोलगप्पे। वैसे एक बात बताऊं, आपका मुंह पका की बहुत बड़ा है। ओ तेरी है। अच्छा गबरू, मैं जरा डिस्टर्ब कर रही हूँ ना, पैसे बच जी, समझा करो स्ट्रेटेजी। जल्दी करें, बहुत शॉर्ट टाइम रह गया आपके पास जी। क्या हुआ? बस अभी 3 गोलगप्पे हुए, सिर्फ 1500 जीती हैं आप। अच्छा, बहुत ज्यादा स्पाइसी है। अच्छा, मजे की बात, मैंने किसी को कुछ स्पाइसी नहीं कही, नॉर्मल गोलगप्पे। चौथा गोलगप्पा इन्होंने क्रप कर दिया। फास्ट करें यार, मैं होता तो मेरे अभी दूसरी ट्रे पे पहुंच गया होता। फास्ट। कितने गोलगप्पे खा चुके अभी तक? पता नहीं। फोकस गिनने भी नहीं है, खाने पे आएंगे। आपके पास पूरे 30 सेकंड रह चुके। बड़ा फास्ट हो जाए, लास्ट 20 सेकंड रह गए आपके पास, अभी तो पूरी ट्रेन ही खत्म हुई। फास्ट हरी अप। लास्ट 10 सेकंड रह गए आपके पास। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। तो टाइम आउट, इनका टाइम हो चुका है खत्म। तो जबरदस्त। तो आपने खाया पूरे 11 गोलगप्पे। तो आपकी कैलकुलेशन करके हो गए 5500। 5500 आप जीत चुकी हैं। वैसे आप ज्यादा खा सकती थी यार, एक और ट्रे बाकी थी, आपने उसको खाया नहीं। तीखा बहुत ज्यादा था। क्या ज्यादा था? तीखा बहुत ज्यादा था। तीखी तो आप भी हैं वैसे दांतों से। खैर कोई नहीं, मजाक कर रहा हूँ, जस्ट किडिंग। तो आपके बन गए 1 और 500 वाला नोट नहीं है, आपको पूरे 6000 हो गया। ये आपकी जगह मैंने खा लिया है। तीखा तो नहीं है यार, ग्रीन चटनी ज्यादा थी इसमें। ज्यादा थी इसमें। जी खैर चलो, फिर भी मुझे पता क्या आइडिया था, मुझे लगा था जितनी आपकी सेहत है ना ये कम पड़ जाएंगे। अच्छा तो क्या करेंगे इन पैसों का? मैंने तो वैसे ही अपनी बहन से उधार पैसे लिए थे। चलो अच्छा है, उसका कर्जा उतर जाएगा। तो चलो अच्छा है, आपका कर्जा उतर गया, हमारा कंटेंट निकल गया है। तो बोल दें किसी एजे एसएन के चैनल को सब्सक्राइब करें।